बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मेरे पास दोस्तों आज की जो वीडियो है वो होंडा सिटी के ऊपर है। 2006 मॉडल है। उसके अंदर बहुत सारे इशू हैं। आरपीएम अप डाउन कर रही है, मिस फायरिंग कर रही है, झटके मार रही है, पिक नहीं ले रही है। ऐसा कोई फॉल्ट नहीं जो उसके अंदर ना हो। तो आप देखिए उसकी हालत क्या है गाड़ी की, बहुत बुरी हालत है गाड़ी की। तो देखें वीडियो देने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको हर अच्छी वीडियो मिलती रहे। तो देखें वीडियो। गाड़ी स्टार्ट की है और उसने स्कैनर पे एरर दिया है एयर टेम्परेचर सेंसर का, और इंजन सैन भी इसका ऑन है। और जैसे ही हम बाहर गए हैं तो चेक किया है तो एयर टेम्परेचर सेंसर की जो तार है वो टूटी हुई है। तो ये हम लगा लेंगे और इंजन सैन की लाइट जो है वो ऑफ हो जाएगी। और बकाया हम सारी गाड़ी का पूरा चेकअप करेंगे, तसल्ली करेंगे इस गाड़ी की, क्योंकि ये गाड़ी जो है झटके बहुत मार रही है। फिर तो ये है ही नहीं है ना। पहले आप देखिए इसकी इंजन ऑयल की हालत देखिए ज़रा, ऐसे जैसे लुक बना हुआ है। गाड़ी वाले बहुत ही रफ कर रखी हुई है गाड़ी इन्होंने। इनिशियल कोयल चेक की है, आगे वाली गंदी हुई भी है मगर ये हैं ठीक। स्पार्क प्लग जो है इन्होंने चेंज कराए हुए हैं और इतने गंदे भी नहीं है और ठीक है। स्पार्क प्लग का इशू नहीं है, ये ही साफ़ करेंगे और इन्हीं को वापस लगाएंगे। स्पार्क प्लग इसके ठीक है। थ्रॉटल बॉडी खुल गई है, इनटेक भी गंदा है, थ्रॉटल बॉडी भी बहुत ज़्यादा गंदी है। अग्निशन कोयल पीछे वाली चारों के चारों शार्ट हैं, इन्हीं की वजह से गाड़ी झटके मार रही है। ये बिल्कुल ख़राब है, ये चारों चेंज करेंगे। ये बिल्कुल सही नहीं है, देख रहे हैं लीक हो रही हैं, अच्छी खासी लीक आ रही हैं, शार्ट कर रही हैं। ये इन्हें चेंज करना तो बहुत ज़रूरी है ना। इनकी वजह से भी गाड़ी जो है ना वो झटके मारती है, पिक लेती नहीं है और फ्यूल एवरेज भी गिराती है। जिस तरह ये वाइट बॉडी अगर निशान जिसके अंदर हो ना तो आप जो लाजमी कोयल चेंज करनी है। ये शार्ट है और जो स्पार्क प्लग पीछे वाली भी ठीक है, इनमें कोई फॉल्ट नहीं है। ये वापस लगाएंगे अल्हम्दुलिल्लाह। ये ओके हैं चारों के चारों, इनमें कोई मसला नहीं है। आठों के आठों स्पार्क प्लग इसके बिल्कुल ओके हैं। इनको चेंज करने की कोई ज़रूरत नहीं, यही साफ़ करेंगे। साफ़ कर लिया अल्हम्दुलिल्लाह। इन्हीं को टेस्ट कर लिया हम लोगों ने, यही हम वापस लगा देंगे, इनको टाइट कर देंगे। फ्यूल इंजेक्टर की जो आगे वाली सीलें हैं भुर गई हैं, टूट रही हैं, इसीलिए गाड़ी आरपीएम अप डाउन कर रही थी और बहुत ज़्यादा गाड़ी जो है आरपीएम हाई हो रहा था और कभी लो हो रहा था आरपीएम। अजीब सूरत हाल थी। इंजेक्टर को चेक कर लेंगे, अगर ये ख़राब है तो चेंज कर लेंगे, अगर ठीक है तो इन्हीं को लगा देंगे। मगर जो सीलें हैं वो चेंज करेंगे अल्ट्रासोनिक करने के बाद। थर्ड बॉडी जो है बहुत ज़्यादा गंदी है, इसी को ही हम साफ़ कर लेंगे और इसी को हम ठीक कर लेंगे। ये चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। जो रिंग वगैरह ख़राब है वो रिंग चेंज कर लेंगे और साफ़ करेंगे थर्ड बॉडी को। और जो उसका आड़े का वाल है ये जाम हुआ है, इसको हम साफ़ कर लेंगे और रवा कर लेंगे। फ्यूल इंजेक्टर जो हमने चेक कर लिए हैं, तसल्ली कर लिए हैं, इनको हाई स्पीड भी चेक कर लिया है। फ्यूल इंजेक्टर में ठीक है। एयर इनटेक को देखिए आप, इसके अंदर बहुत बुरी हालत थी, इसके अंदर बहुत ज़्यादा कार्बन है और जो सीलें हैं ख़राब हैं, हमने चेंज करनी है।
इंजेक्टर ओके हो गए हैं, सीलें हम चेंज कर देंगे इसकी। इंजेक्टर को चेंज करने की ज़रूरत नहीं है, सीलें ख़राब है इसके से। और ये देखिए यार सारा बिल्कुल गंदा बिल्कुल साफ़ हो गया माशाल्लाह। एक एक चीज़ हमने अच्छी तरीके से साफ़ कर ली है, मगर जो चीज़ ख़राब हम चेंज करें, जैसे इनिशियल कोयल इसकी ख़राब है हमने चेंज करनी है, और जो चीज़ें साफ़ होने वाली ठीक होने वाली हम सही कर लेंगे। देखिए किस तरह माशाल्लाह एक एक चीज़ बिल्कुल नीट रखी होगी और आरडी कंट्रोल वाल बिल्कुल ओके हो गया है। फ्यूल पंप की और स्टेनर की और फिल्टर की तो कोई हालत ही नहीं है, ये बिल्कुल चौक पड़ा हुआ है। ये चले काबल नहीं है, अंदर से फिल्टर गल गया है। ये हम मुकम्मल का मुकम्मल नया काबली देख रहे हैं आप, बिल्कुल नया का नया है। ये हम चेंज कर रहे हैं 4 कोयले और दूसरे नंबर से इसका फ्यूल पंप ये बिल्कुल फारग है। ये हमने मुकम्मल चेंज करना है। ये चेंज करने के बाद हाल ही कोई देखिए माशाल्लाह सफाई करने के बाद इंजन की क्या सूरत हाल है। सफाई अच्छी होनी चाहिए, इंजेक्टर ठीक होने चाहिए, कोई चीज़ जो है वो बिल्कुल A1 होनी चाहिए, और A1 होगी तो मसला हल होगा। तो ये माशाल्लाह फ़िल्टर इसका ख़राब है, फ़िल्टर भी चेंज करेंगे, इसके इंजन ऑयल चेंज करेंगे, एयर फ़िल्टर नया डालेंगे। फिर ये पुराना है बिल्कुल फारग है, और ये नया है, ये हम चेंज कर रहे हैं माशाल्लाह। और गाड़ी वालों ने हमें फ्री हैंड दिया हुआ है, कह रहे जी मसूर भैया आप रोज़ गाड़ी खुलती नहीं है, आप एक दफ़ा सारा काम कर लें इसका। माशाल्लाह हमने सारी की फिटिंग कर दी है, पंप लगा दी है, 55 PSI प्रेशर था उसका, 50 वोल्ट था। अभी हम करेंगे गाड़ी स्टार्ट माशाल्लाह बिल्कुल। गाड़ी बिल्कुल स्मूथ हो गई है, A1 हो गई है। 4 कोयले इसकी और एक फ्यूल पंप ये ख़राब था इसका। बकाया चीज़ें बहुत गंदी थी, बहुत चौक थी। एक एक चीज़ अच्छी तरीके से क्लीन किया और साफ़ किया और लगाया है, और गाड़ी में बिल्कुल ओके होगी माशाल्लाह। इस टाइम इंजन RPM इसके हाई हैं, जैसे टेम्परेचर बढ़ता रह जाएगा RPM इसके नॉर्मल हो जाएंगे। तो वीडियो अच्छी लगी है, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें, नमाज़ पढ़ना कैम करें, दूसरी पढ़ें, रोज़ा रखें। अल्लाह हाफ़िज़।